अगली खबर की ओर रुख करेंगे। इस वक्त की अगली खबर अजयगढ़ से हमें मिल रही है। पिछले 24 घंटे से मूसलाधार बारिश हो रही है। नदी नाले उफान पर हैं, जनजीवन अस्त व्यस्त हो चुका है। कई ग्रामीण क्षेत्रों का संपर्क टूट गया है। अजयगढ़ में लगातार पिछले 24 घंटे से मूसलाधार बारिश हो रही है, जिसके चलते नदी नाले उफान पर हैं। जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गए। तस्वीरें अजयगढ़ से आपको दिखा रहे हैं। लगातार बारिश की वजह से, मूसलाधार बारिश की वजह से जनजीवन प्रभावित हुआ है। नदी नाले उफान पर हैं। कई घरों में भी पानी भर गया है। स्थिति काफी खराब हो गई है। कई ग्रामीण क्षेत्रों का संपर्क टूट गया है।